कि दिल दुखा है मेरा तो अपने दिल के सारे हालात लिख दूंगा। दिल दुखा है मेरा तो अपने दिल के सारे हालात लिख दूंगा। शायर हूँ जनाब, अपने लफ्ज़ों में पूरी कायनात लिख दूंगा। शायर हूँ जनाब, अपने लफ्ज़ों में पूरी कायनात लिख दूंगा। और उसे कह दो कि वो ज़्यादा औकात ना करे। उसे कह दो कि वो ज़्यादा औकात ना करे। मैं अपनी औकात पे आया तो उसकी औकात लिख दूंगा।